तीसरा है मुझे ये भी तीसरा मेरे लगा रहा है। चलो दूसरे लगा लो। मेरे को ये बढ़िया मैंने निकल कर मैंने नॉक कराया चिपक सकता। थैंक यू। कैंपर भी बहुत बढ़िया रखा था। कैंपर चाहिए मुझे। अरे बार ऊपर मैं जाऊँ पक्का मार दूंगा। हाँ चलो आने सकते हो सही नहीं उसने तो मारा तुम्हें। हाँ उसने थोड़ी ना मारा। देखो मारा ना मैं तो उसी के लिए लेता था ठीक है। देखो कैंपर मुझे चाहिए बाकी तो जो करना होगा। भाई रेड और बहुत गंदा वाला कोई आ रहा है। 5 से गाड़ी आ रही है। वो देख मिला है उधर कोई बंदा आया। अरे बंदा निकल गया यार तू तो हाइट हाइट बॉट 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 हाइट एक बार बचा ले यार। बॉट है मेरे मुंह पे। कूदो ना यार कोई तो कूदो कोई तो मारो इसे। बॉल्स को बुलाया तो था। उधर क्यों गिरा हमें उठा के तो जा। अभी एक और आया हर्ष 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 Marked a मार हर्ष मार location. हर्ष मार मार इसे। तो किल मिल गया तो खुश। हाँ तो 7 क्या मुझे चाहिए ये लो ढेर सारी छोड़ी अंदर। यहाँ जाए माला वो नंबर 2 को बचाओ। लौड़े लगने वाले हैं उसके। लग गए नंबर 2 के। एक तो को बचा लिया ऊपर से करवा। आज इधर M4 पड़ी है। जा मैं अब वो आ गया नंबर 2 गायब भी होगी शायद। हो गई। और डब्बे चेक कर लो। पता है वो भी नंबर 2 था ये भी नंबर 2 है। हर साल मेरे साथ कोई और भी है कोई और भी है। ला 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 ला। मैंने बोला कोई और भी है अगर सुना हो तो। बट फर काम आता है ना। मैंने करा उसने नहीं करा। पहले इसे मारो एक कैंपर बैठा है। Enemies ahead. 100% इस बिल्डिंग में एक बंदा है। हाँ ना। आई एम हैकर।
हम्म, गाड़ी आ गई, गाड़ी आ गई उसकी। अबे उसे बुलाने आए हैं, मतलब देख रहे हो। आप घुसो। हम भी बनेंगे। एक बंदा नॉक हो जाए घुस जाऊंगा। तुमने नॉक नहीं होने को बोला था। उठाओ उसे कोई, एक बॉल बना दो सीढ़ियों पे। हमेशा बॉल भी तो नहीं बनती शायद। एक बंदा नीचे कूदा है। हम्म। हट इधर है, हट। उसे हट, पकड़, हट, पकड़, हट, पकड़, पकड़ ले भाई, पकड़। गन छोड़, पकड़ पहले। गया मैं, गया। भाई एचपी नहीं है, रिवाइव कैसे हो रहा है? मेरी जान बच गई। अबे अगर तू रिलोड करता तो पक्का बढ़ता। सही कहा, तो रिलोड नहीं की। हम्म। 3x छोड़ा है यहाँ पे, ठीक है, किसी को चाहिए तो उठा लो। बूस्टर वूस्टर नहीं है। चलो भागो, ऐसे भागो, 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 जोन भागो, जोन भागो, जोन, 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 जोन। अबे भूत, मुझे लगा ये भूत नहीं, अपनी गाड़ी लेके भाग गया। चलो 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 चलो, दौड़ाओ गाड़ी। थोड़ी सी चलाओ, थोड़ी सी चलाओ। वो भूतनी वाला बुलाने आया था। यहाँ पे आके हॉर्न बजाना। ओ भाई, अलग लेवल। घंटा नूब था, सिक्योर करने वाला था। हाँ, Marked a location. वही कर रहा हूँ। रेंडर क्यों हो रहा है? हाइट नॉक मत होना। ओए ओए, सपेरा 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 सपेरा। धूप आ गई, धूप में बैठ गई। कैसे मारा तुमने? सोलो था? नहीं है इसके वैसे टैक्स, मुझे कुछ चाहिए था वैसे। अबे नहीं, 4x है, कार 98 है, 3x है, और 8x ही, हाँ मिला, 8x मिला। ये लो 4x वगैरह छोड़े लो। मैं पे भी तो कार पड़ गया। Enemies दो ahead. केडी का नुब पड़ा। किधर? हाँ सही। अपनी गाड़ी की टेस्टी टेस्टी हो गई है।
1 HP कर दिया था उतने वाले ने मेरे को। क्या हो रहा है भाई, ये क्या हो रहा है? अबे इसके पास भी तो गाड़ी थी, इसने कहाँ पे गाड़ी खड़ी करी? मैं टू तो किडी के नुम पड़े। बैठो। क्या Enemy spotted. For real this तुम time. इससे ज्यादा ले भी नहीं सकते, पता है? मैं भेज रहा हूँ। Watch out! हाँ बंदे आ गए। सिक्योर्ड। ऑल डेड बोलते। क्या एक किल लिया है बस? मुझे तो एक ही मिला। ये बता ड्रॉप में क्या था? M249। दर्जा भी बढ़िया, ले लो। अच्छा एक टाइम पे तो फेवरेट थी शायद, शायद मेरी। अरे गाड़ी अलग है इस वाले मोड में तो। हाइट्स गाड़ी आ रही है। हाइट्स वो देख गाड़ी, वो देख Marked a हाइट्स, वो देख location. हाइट्स, वो देख। बोला था ना। बोला था ना। हाँ क्यों बोलूं? स्नाइपर वर्सेस स्नाइपर। एक नॉक नहीं हुआ। उसकी बर्फ की गोली मुझे लगी है, मैं उसे आग की गोली मारूंगा। खाएगा, रिवाइव होने का वैसे भी करा जाता है। मैन ये खड़ा कर रहा है, इससे दूर रहो तुम। नॉक मत हो जाना, बस काट लेना है। एक ही बंदा है। मैं चाहता नहीं ना मैं मारूं उसे। ओए मेरी इच्छा होगा वाह। अब उधर अगर अगर नहीं जुड़ा होगा इसकी दोबारा कभी करूंगा नहीं। इकतीस का प्लस अभी बोलते